आज का चैलेंज है तुम। OMG, आज तो इसको मोती ढूंढना है, वो भी इस फॉर्म में से। 1 करोड़ रुपए चलो दोस्तों, देखते हैं मोती ढूंढ को पाती है या नहीं। पता नहीं इस गोलियों में ये मोती कैसे मिलेगा। हट मोटी, पहले मैं ढूंढूंगा, तू नहीं ढूंढ पाएगी। दोस्तों मुझे कुछ मिला। अरे ये तो एक पर्ची ओ, है। इसको एक अरे, इसमें पर्ची तो लिखा मिली है। मुझे 10 मिनट अपने पैरों पर टेप लगा कर रहना होगा। अरे मोटी, ऐसे में कैसे रह पाऊंगी 10 मिनट। दोस्तों कुछ भी करके मोटी तो ढूंढना ही मोटी पड़ेगा। दोस्तों, मुझे भी कुछ मिला। अरे इसमें तो हायर ड्राइव मिला है। चलो इस मोटी को परेशान करता हूँ। इसी के साथ दोस्तों मेरी टेप उतारने का समय आ गया। दोस्तों मुझे भी एक पर्ची मिले, देखते हैं इसमें क्या लिखा है। इसमें तो लिखा है तुम्हें 5 मिनट आंखें बंद करके मोती ढूंढना होगा। दोस्तों 2 घंटे लगो। तार मेहनत करने के बाद नाचने वाली लड़कियों को तो सब लाइक करते हैं। आज देखते हैं कि देश के लिए कौन लाइक सब्सक्राइब करता है। आखिरकार मोती